Hey, how you all doing, guys? क्या है खेलता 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 बेटा बोल स्पीक खेलता खेलता हूँ बच्चा बाकी स्पीक बैक पीछे जा बेटे मैं खेल रहा हूँ भाई पीछे इधर आ बैठ आ इधर आ Give me get the new AC for you. Like the new AC. Give me. Sit. बोले न्यू AC मिला बोलो स्पीक बॉय बोलो नया AC आ गया बोलो बोलो इधर आ बोलो नया AC आया बोलो स्पीक बॉय रेडी मेरे लिए लाए बोल बोल चलो खेलेंगे बोल दोस्त को प्ले बोल बोल बोलो बेटे बोला राजा साहब बोला वेट बॉय जल्दी से बोलो खेलने जाएंगे बोल स्पीक नहीं खेल रहा हूँ भाई आ जाएंगे बैठ जा डाउन सिट बैक सिट कम हियर रिस्पेक्ट सिट Stay. Down. Lay down. Lay down. Lay down. Good boy. Good lay down. He's recovering his skin allergy, guys. I'm working on his tail and a few bald spots you guys have seen. आपको लग रहे होंगे उसके कुछ बॉल्ड स्पॉट है वहाँ मिसिंग वगैरह पिटबुल के अंदर रहता है ऐसे मिक्स्ड मड है तो this is mud yeah original I'm working on his skin allergy guys believe me I got the yogurt made already mixed with the remedy I'm using a homeo sit बैठो बेटे बैठ जाओ राजा साहब है राजा साहब we call him राजा साहब I'm going to show you guys how I have made his yogurt इतना इसके लिए वो नहीं रखता हूँ मैं I stay on this floor and my wife and kids live on the other side. I keep always Rocky in one separate room. Rocky को हमेशा मैं एक separate room दे के रखता हूँ ताकि उसको जो है गर्मी सर्दी चीज़ें वगैरह बेड वेड हटा देता हूँ समर में और विंटर में लगा देता हूँ. तो ये योगर्ट तैयार किया है दोस्तों तो ये रॉकी को देते हैं तो ये गुड बॉय रॉकी कुछ खाता बेटे कुछ खाता कुछ यस ना स्पीक गुड बॉय जा पीछे हटो इधर आ बेटे आ जाओ राजा रॉकी रोमियो सिट रॉकी रोमियो का बेड गाइस रॉकी रोमियो हियर समर टाइम में गर्मी हो जाती है काफ़ी दोस्तों को क्या करते हैं कि मैं सारी बेड वगैरह इसके उठा देता हूँ ताकि इसको गर्मी नहीं लगे और वो बेड पे रहता है तो वो बम्प आ जाते हैं फुंसियाँ निकलने लगती हैं उसको इसीलिए वो स्किन एलर्जी वगैरह आ जाती है तो फिर उसको साफ़ करें जो भी करें उसके अंदर हीट बिल्ट होती है ना तो इसीलिए साथ में उसको कार्डबोर्ड पे रखता हूँ देन विंटर में फिर इसको बैक टू बेड और ये फिर वैसे ही हो जाता है कूजी टाइप टर्टल होके ये वो कैसे रहते हैं यार हाइबरनेट टाइप पिएगा लस्सी पिएगा रियल स्टेट एजेंट है भाई ये बहुत रियल एस्टेट बिल्डिंगों के लिए काम किया है इसने रेंट कलेक्ट करने से हायरिंग लस्सी गाइस लस्सी एंड मैंगो लस्सी उसके पास बड़ा क्रेट है उसका जिसमें वो रहता है और अंदर भी रखता हूँ मैं साइड में चीज़ें ताकि फैमिली भी डिस्टर्ब नहीं हो और वो भी डिस्टर्ब नहीं हो और फिर दूसरे भी एनिमल्स हैं हमारे पास में लेकिन आई फोकस ऑन डॉग्स क्योंकि मेरे को डॉग बहुत अच्छे लगते हैं एंड लॉयल्टी स्टबननेस पावर
fighting, tear down, put down somebody like in 2 seconds. तो ये सारी चीज़ें मुझे अच्छी लगती हैं और ये चीज़ों को सुधारना अच्छा लगता है, इसके अंदर से निकालना ऐसी डेंजर चीज़ें और उसको अच्छा बनाना और लोगों को बताना कि भाई इंसान होते हैं जो चीज़ों को अच्छा और बुरा बनाते हैं, किसी भी लिविंग थिंग को भी और नॉन लिविंग थिंग को भी, उसके यूटिलाइज के ऊपर होता है ना, कैसा इस्तेमाल करते हैं, इम्प्लीमेंट। तो यही है दोस्तों, रॉकी रोमियो को आप देख सकते हैं, वो मज़े से लस्सी पी गए हैं और अब आ जाएंगे वो बाहर ना। बैठ रॉकी, पीछे से नहीं लेते बेटा, आ जाओ, बैठिए बेटे, वो आगे बैठ जाएंगे। चलो इधर बैठ, बैठिए, सिट, स्टे, मैं जाके आता हूँ। ओके गुड बॉय, दुआ करो बेटे एक बार। सुब्हानल्लज़ी सख्खर लना। अल्लाह हाफ़िज़ गाइस, टेक केयर, थैंक यू फॉर वॉचिंग।